जार्खन राज्य जलसहिया कर्मचारी संग गिरेडी इकाई के बानरतले शनिवार को अलकापूरी में धरना दिया गया और 11 माह से लंबत भुकतान की मांग को लेकर एक दिवस्य भूख हर्ताल किया गया बताय गया कि इनकी मांगे नहीं माने जाने से सोमवार से ये अनिश्चित कालीन भूख हर्ताल पर चले जाएंगे इस क्रम में जलसहियाओं ने पीएशडी वन और पीएशडी टू अभियनता कार्याले के समक्ष पहले प्रदर्शन किया इसके बाद सभी रैली निकाल कर टावर चौक पहुची और अपनी मांगों के समर्थन में आवाज बुलंद की मौके पर संग के संग्रक्षक अशोक कुमार सिंग ने कहा कि 11 मां से लंबत भुक्तान की मांग को लेकर आंदोलन किया जा रहा है बताय गया कि वर्सों से प्रोचसाहन राशी एवं कमिशन की राशी को भी दबा कर रखा गया है कहा कि भारत सरकार की योजना है जिनके द्वारा सारा पैसा दे दिया गया है मगर पैसे को रख कर सिर्फ कारिशाला वाउचर के नाम पर पैसे का बंदर बाट किया जा रहा है और जलसहिया को छोड़ दिया गया है कहा कि जब तक मांदे प्रोचसाहन राशी कमिशन का भुक्तान नहीं किया जाएगा तब तक आंदोलन जारी रहेगा आंदोलन में संग के संग्रक्षक अशोक कुमार सेंग, प्रदेश सध्यक्ष एत्वारी महतो, प्रदेश महामंत्री गायत्री देवी, जलाध्यक्ष दिव्या देवी, सरीता देवी, सितारा परवीन, पूनम पांडे, मौनिका दास, सुशीला हेम्रम, नीतु देवी काफी संग्या में जल सही आउपस थे थी काफी संगी सी था झालता पर Michalains लेकष घास, स्पिदावल खpod दो एते हैंा, पिकुमार से दुक्षपर दोख़ावी जल खोफर देवी, सुपक्ष़ ख। झिंभा जिजढवा, जिंभा जिंभा जिंभाव, जिंभाव,booksोण ब्का ग lagता, बुका बा करा भूल्स! किरिडी जिले के तमाम जलसाइया दोनों कारपले कविंता डिविजन के यहां आज भुखरताल पर रहें सुमार से लगातार तब तक भुखरताल पर रहेंगे जब तक जो 11 माह से लंबित मांदे है उसका भुखतान नहीं हो जाता है परसों से प्रोसाहन रासी और कमिशन की रासी दबा के पैसा है चुकि भारत सरकार का यह उजना है भारत सरकार ने सारा पैसा दे दिया है उसके पापजूद यह लोग पैसा को रखकर और जिल्व भोचर भोचर बना कर और नोट कमा रहा है और जलसाइया को छोड़ दिया है इसलिए हम लोगों ने कहा है कि जब तक जल सहीया का 11 मेरेका मामदे लंडिस भुकतान नहीं होगा जो कमिशन रासी है प्रोचान रासी है भुकतान नहीं होगा तब तक हमना यह अंदोलन चलेगा दुरभागी है कि आज से नहीं बलकि पर सों से करवाद के ईंटा ने चिसका लेन आई संभूर राज घंघ कर्दाने सबीन कि जलत स्वक्ष्ता लोक्रां है उर चलता रहेगा झाल झाल